क्लिक कर चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों आज हम बात करेंगे एस्कोरिल डी प्लस, एस्कोरिल एलएस, आस्था काइंड सिरप के बारे में। तीनों का रिजल्ट काफी बेस्ट आता है, यानी एक इस्तेमाल करने पर ही आपकी खांसी जड़ से समाप्त हो जाती है। बस आपको मालूम रहना चाहिए कि कौन सा सिरप कब इस्तेमाल करना है। तो आज हम इस वीडियो में तीनों सिरप की कुछ कॉमन बातें और किस प्रकार की खांसी में किसका इस्तेमाल किया जाता है के बारे में जानेंगे। सबसे पहले एस्कोरिल एलएस सिरप की बात करें तो इसका उपयोग अस्थमा वाली खांसी या दमा वाली खांसी, एक प्रकार से कहें तो जो लोग खांसते हैं और उन्हें खांसी के साथ सांस लेने में दिक्कत होती है या उनका सांस फूलने लगता है, तो उस प्रकार की अगर खांसी आपको होती है तो आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगा एस्कोरिल एलएस सिरप। यह ग्लेनमार्क कंपनी द्वारा बनाई जाती है। ग्लेनमार्क एक काफी बड़ी कंपनी है, इसके अधिकतर प्रोडक्ट थोड़े महंगे आते हैं लेकिन इनका रिजल्ट काफी बेस्ट आता है। इसके कंपोजिशन की बात करें तो इसमें आपको मिल जाता है लेवोसल्बुटामॉल 1 mg, एम्ब्रोक्सोल 30 mg, गुइस्फेंसिन 50 मिलीग्राम मिल जाएगा आपको। इसके 100 ml के बोतल की एमआरपी इस समय 118 रुपए है। इन सब की एमआरपी ग्लेनमार्क कंपनी कोई भी आप सिरप लेते हैं या टेबलेट लेते हैं, कोई भी दवा लेते हैं, थोड़ी एमआरपी ज्यादा रहती है, लेकिन इन सब का रिजल्ट बेस्ट आता है। 50, 60, 70 का सिरप ले लेते हैं, रिजल्ट भी बेस्ट ना है, 2-3 इस्तेमाल करें ठीक नहीं होता है। लेकिन अगर आपको सांस फूलने वाली या हांफी वाली खांसी होती है और आप एस्कोरिल एलएस का इस्तेमाल करते हैं तो आपको खांसी तुरंत ही जड़ से समाप्त हो जाती है। दूसरे सिरप आस्था काइंड की बात करें तो यह लाइफ मैनकाइंड कंपनी द्वारा बनाई जाती है, जो मैनकाइंड फार्मा का ही एक डिवीजन है। जब भी आपको खांसी में बलगम या कफ अधिक मात्रा में निकलती है, आप उस समय आस्था काइंड सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। यह सिरप फेफड़ों में जमी बलगम को बाहर निकालने में मदद करता है और आपकी कफ वाली खांसी को तुरंत खत्म कर देता है। आस्था काइंड सिरप के कंपोजिशन की बात करें तो इसमें टर्बोटालाइन 1.25 मिलीग्राम, ब्रोमहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड 2 mg और गुइस्फेंसिन 50 मिलीग्राम पाया जाता है। इसके 100 ml बोतल की एमआरपी इस समय 84 रुपए 70 पैसे इस समय। ये आपको शुगर फ्री में मिल जाएगा। अगर आपको शुगर की भी समस्या हो तो ये कोई दिक्कत नहीं, आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और काफी बेस्ट इसका रिजल्ट आता है। आपको बलगम और कफ वाली खांसी हो तो आस्था काइंड आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगा। तीसरे सिरप एस्कोरिल डी प्लस की बात करें तो यह भी ग्लेनमार्क कंपनी द्वारा बनाई जाती है। ग्लेनमार्क काफी बड़ी कंपनी है, काफी बेस्ट इसका रिजल्ट आता है। एस्कोरिल डी प्लस सिरप का इस्तेमाल लोग ड्राई कफ में करते हैं। इसके पैकेट के ऊपर भी दिया है फॉर ड्राई कफ, यानी सूखी खांसी हो तब इसका इस्तेमाल करना है। जब भी आपको सूखी खांसी हो रही है, हल्का हल्का बलगम है, ज्यादा बलगम नहीं रहा, आप सिर्फ खांस रहे हैं, आपको बलगम नहीं आ रहा, हल्का फुल्का आ रहा है, तब इसका रिजल्ट काफी बेस्ट आता है। यानी एस्कोरिल डी प्लस का सूखी खांसी में इस्तेमाल करेंगे तो ज्यादा बेस्ट रिजल्ट आएगा। एस्कोरिल डी प्लस के कंपोजिशन की बात करें तो इसमें डेक्स्ट्रोमेथाफेन हाइड्रोक्लोराइड 10 मिलीग्राम, फेनाइलफेनामिन हाइड्रोक्लोराइड 5 मिलीग्राम और क्लोरोफेनामिन मिलेट 2 मिलीग्राम पाया जाता है। यह भी आपको शुगर फ्री में मिल जाता है, यानी शुगर के भी मरीज रहेंगे तो इसे आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं, आपको कोई समस्या नहीं है। इसके 100 ml की बोतल की एमआरपी 129 रुपए है इस समय। एमआरपी थोड़ा लग रहा है, जो तीनों से बता इसमें आस्था काइंड आपको थोड़ा सस्ता लग रहा है, दोनों का एमआरपी 100 का ऊपर है, तो आप ओरेक्स लेते हैं उसका भी एमआरपी आज के समय 132 है, बेनाड्रिल लेते हैं उसका भी 140 के आसपास एमआरपी है। जितने ब्रांड सिरप आते हैं उनकी एमआरपी थोड़ा ज्यादा रहती है लेकिन उनका रिजल्ट काफी बेस्ट आता है। आप ऐसे जाते हैं बाजार से कोई भी मांगते हैं तो दुकान वाला आपको या तो 80, 90 या 100 के आसपास दे देता है, आपको लगता है कि बेस्ट है, बेस्ट नहीं रहता। सबसे बड़ी बात कि आपको सही मालूम रहना चाहिए कि कौन सा सिरप कब इस्तेमाल किया जाता है। अगर आप कंपोजिशन भी आपको मालूम रहेगा तो आप पकड़ सकते हैं कि कौन सा सिरप कब इस्तेमाल किया जाए, आपको दूसरे ही कंपनी का मिले। अगर आपको कंपोजिशन मिला, जैसे आपको डेक्सामेथासोन वाला कंपोजिशन मिलेगा तो आप समझिए सूखी खांसी में काम आता है। अगर आपको लेवोसल्बुटामॉल वाला कंपोजिशन मिलेगा तो आप समझिए हांफी वाला सल्बुटामॉल आस्था लेना आता है, उस हांफी में काम आता है। तो लेवोसल्बुटामॉल वाला कंपोजिशन वाला मिलेगा तो आप समझिए कि हांफी यानी सांस फूलने वाली खांसी में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको टर्बोटालाइन में मिलेगा तो आप खांसी के लिए, गीली खांसी के लिए और बलगम वाली खांसी के लिए अलग अलग है। जबकि लोगों को यही नहीं मालूम होता कि किस खांसी में कौन सा इस्तेमाल करें। कोई भी एक बार जैसे आराम हुआ वही ले जाके इस्तेमाल करते हैं, वो नहीं जानते कि हमें किस प्रकार की खांसी, इसलिए उनकी खांसी जल्दी ठीक नहीं होती है। आपको खांसी एक बार में ठीक करना है तो आपको इन तीनों चीजों पे ध्यान देना होगा। खांसी हमेशा एक प्रकार की नहीं होती, हमेशा अलग अलग होगा। नॉर्मल 3 प्रकार की खांसी होती है, सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी और हांफने वाली खांसी, ये 3 खांसी होती है। और इन्हीं 3 में से कोई एक सिरप आपको इस्तेमाल करना है। आपको जिस प्रकार की
खांसी हो, जब आप सही सिरप का इस्तेमाल करेंगे तो आपकी खांसी तुरंत जड़ से समाप्त हो जाएगी, आपको तुरंत आराम मिल जाएगा। तो दोस्तों आप अपने हिसाब से देख सकते हैं, एक बार डॉक्टर की भी सलाह ले सकते हैं, क्योंकि मैंने जो तीनों सिरप बताए तीनों ब्रांड सिरप है और तीनों का रिजल्ट सबसे बेस्ट आता है। आप किसी भी बड़े डॉक्टर से एक बार सलाह ले लीजिए कि तीनों सा सिरप कैसा है। अगर आपको जिस प्रकार की खांसी है तो इस प्रकार का इस्तेमाल कर सकते हैं, डॉक्टर की सलाह लेके जरूर इस्तेमाल करेंगे, आपको तुरंत जड़ से समाप्त हो जाएगी, खांसी बार-बार खांसी होने की समस्या नहीं होगी। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में कुछ नया लेकर।